बहू जी, ससुर जी, सब ठीक है ना? जी पिताजी। अच्छा अच्छा अच्छा, बैठ बैठ। क्या है ना, ये गांव है, खेती में जाना पड़ता है, काम करना पड़ता है। मक्खी ये मुझे लेकर आया ना बेटा। छी, बहुत दिन से रखी हूँ मैं, शौक है ना। मेरे दादाजी का भी यही ऐसा ही था। ये हिचकी कहाँ से आ रहा है तुझे बार बार? चल कोई बात नहीं, जाने दे। देख, गांव पे है, काम करना होगा। जी, बीच में ये हिचकी बार बार कहाँ से हो रहा? पानी नहीं पिया? आजकल का जमाने का लड़की का ऐसा हालत है, कुछ बोलो तो हिचकी आ जाती है। He tried it. No, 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 no. फिर अब हिचकी आई तो मैं क्या करूँगी? काम का बात सुन के हिचकी आया क्या? नहीं ना? अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलेगा। बहू पानी पी लेना। कोई बात नहीं बहू, कोई बात नहीं, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। हे भगवान। परेशान करके रखते हैं यार, क्या करूँ समझ में भी नहीं आ रहा है। ये ससुर जी भी फिर एक बहू क्या सोच रहे हो, क्या बोल रहे हो? हाँ, नया शादी करके आई फिर भी परेशान करके रखती हैं यार, क्या करूँ समझ में नहीं आ रहा है। हे, हिचकी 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 हिचकी, घर पे भी ऐसा ही होता है क्या? चल, काम का बात सुन के हिचकी आ जाता है। हिचकी ठीक। कोई He नहीं, tried it. चल। जी,
ये हिचकी का एक्टिंग वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तब तक के लिए बाय बाय।